गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, वेलकम टू ऑनलाइन स्टडी क्लास। आइए अपन यूकेजी क्लास में इंग्लिश को देखते हैं। आइए अपन यहाँ पे अपन ने फर्स्ट चैप्टर में किया था द अल्फ़ाबेट, अपने अल्फ़ाबेट कंप्लीट हो गए थे। उसके बाद अपन ने सेकेंड चैप्टर में किया था साउंड, जिसमें था ए, ई, आई, ओ और यू। आइए अब अपन आगे लेसन में देखते हैं कि आगे चैप्टर में अपने क्या रहा है। तो यहाँ पे आता है 3 चैप्टर, जिसमें आ रहा है आपका साउंड ऑफ डबल ई एंड डबल ओ। आता है साउंड ऑफ डबल ई। अब यहाँ पे है बी डबल ई, बी डी डबल ई आर, डियर। नी, के एन डबल ई, नी। तो बी डियर नी, बी डियर नी, बी डियर नी। शिप, एस एच डबल ई पी, शिप, शिप। यहाँ था स्ट्रीट, ट्री, शिप, स्ट्रीट और ट्री। आइए अपन आगे देखते हैं सम मोर वर्ड्स टू लर्न। आपको ये स्पेलिंग लर्न करनी है और आपको पढ़ना भी है। फी, सी, जीप, फ्री, एग्री। फी, सी, जीप, फ्री, एग्री। बिट, फिट, मिट, ग्रिट, स्वीट। बिट, फिट, मिट, ग्रिट, स्वीट। बिप, हिप, किप, पिप, विब। फील, हिल, पील, रील, तित। आइए अपन आगे देखते हैं। यहाँ पे है राइट द नेम ऑफ द फॉलोइंग पिक्चर्स। अब यहाँ पे ट्री, टी आर डबल ई ट्री, तित, टी डबल ई टी एच, तित। डियर, डी डबल ई आर, डियर। जिप, जे डबल ई पी, जिप, शिप और स्वीट। अब आता है फिल इन द ब्लैंक्स विथ डबल ई। अब आपको यहाँ पे पता है कि यहाँ पे डबल ई आएगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इसको पढ़ेंगे कैसे। तो यहाँ पे बी डबल ई टी, बिट, डियर, फिट, हिल, कीप, नी, मिट, ट्री, शिप, तिथ, ग्रिट और स्ट्रीट। फिर से देखेंगे, बिट, बिट, नी, मिट, ग्रिट, डियर, कीप, ट्री, स्ट्रीट, फिट, हिल, शिप और तिथ। अब आता है साउंड ऑफ डबल ओ। अब डबल ओ का साउंड है तो बी डबल ओ के बुक, कुक, फुट, बुक, कुक, फुट। मून, वुड, जू। अब यहाँ सम मोर वर्ड्स टू लर्न। वुट, हुट, लुट, रुट, शुट। स्टूल, टूल, पुल, फूल, कुल। फुट, गुट, हुट, वुड, ब्रूम। तुथ, ब्लूम, रूम और नून, स्पून। अब यहाँ पे डबल ओ, आगे अपन ने डबल, डबल ई, यहाँ पे डबल ओ। अब आइए अपन यहाँ पे देखते हैं राइट द नेम ऑफ फॉलोइंग पिक्चर्स। तो यहाँ है ब्रूम, वूल, स्पून, वुड, टूल और मून। यहाँ पे डबल ओ तो यहाँ पे जू, वुड, बुक, हुक, रूम, कूल, ब्लू, स्कूल, स्टूल, टूथ, टूक और ब्रूम। तो यह आपको कंप्लीट करना है। तो ये अपने हो जाएंगे डबल ओ का साउंड भी कंप्लीट। ओके स्टूडेंट।